बसमिल्ल रहीम मियां अली फैसल हिकमत लैब यूट्यूब चैनल फ़ेसबुक पेज हर्बल लाइफ केयर में एक नई वीडियो के साथ हाज़र हुआ हूँ नाजरीन आज मुकम्मल कुश्ता तैयारी शमल्फ़ार और शिंगरफ़ जो कि पिछली वीडियो में एक पाउडर की शक्ल में दिखाया गया था तो इसको पंद्रह दिन मुसलसल आबे, लीमू, अदरक और लहसुन में खरल करने के बाद इसने ये ठोस शक्ल इख्तियार कर ली है जो कि आप देख रहे हैं नाजरीन इस कुता यानी कि शिंगर और फाड़ मिजाज गर्म और खुशक है इसके अंदर एक और चीज़ मैंने ऐड की है मरवा रीत वो भी इसके अंदर बिल्कुल शामिल हो चुकी है ये आप देख रहे हैं सय पे खुशक कर लेने के बाद और पंद्रह दिन मुसलसल रगड़ाई करने के बाद ये अब बिल्कुल तैयारी में है इससे अगला प्रोसेस है इसको गिले हिकमत करना तो आज मैं आप लोगों को स्पेशली शौकीन कीमियागरी और तिब से रिलेटेड अज़रात की खिदमत में एक वीडियो में तैयार करके आपको पेश करूंगा जिसमें आप इसको तैयारी कर सकते हैं एक बात जहन नशीन रखें और नोट फरमा लें कि ये एक ख़तरनाक अमल है लिहाजा कोई भी ना तजर्बेकार फर्द इसको अमल में ला के नुकसान का मरतक ना हो तो चलते हैं अपने मुद्दे की तरफ ये पाउडर जो आपको नज़र आ रहा है ये असल में मुल्तानी मिट्टी है जो बिल्कुल बिल्कुल बारीक पीस ली है ये देख रहे हैं आप बिल्कुल होगी है इसके अंदर मैं एक, एक, एक केमिकल और ये गुड़ वाला जौन सा शरबत इसके अंदर डालूँगा जिससे ये बिल्कुल गलीज़ और गाढ़ा और चिपचिपाहट वाला ये लेप सा एक बन जाएगा जिसे इन कठालियों के अंदर बंद करके मुकम्मल तौर पे कपड़ोती करेंगे कपड़ोती के बाद इसको पाँच किलो ओपलों की आग में रखेंगे तो ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा तो पैंतीस से पचास साल की एज पचपन साल की ऐज तक इसको इस्तेमाल करके तो ये इसको फ़ायदा उठा सकते हैं पानी के अंदर ये बारीक पिसा हुआ ये गुड़ इसके अंदर डालते हैं जी ये अब इतना गुड़ डालें कि आपका जो शरबत है वो बहुत गाढ़ा होना है। शुरू हो जाए ज़्यादा बेहतर और मुनासिब तो ये है कि पानी में गुड़ का शरबत बना के इसको थोड़ा सा आग पे रख दिया जाए ताकि ये गाढ़ापन इसमें आ जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जो गिले हमत है वो मज़बूती से हो सके जितनी अच्छी गिले एकमत होगी उतना कम चांसेस हैं कठालियों के या फिर आ, मिट्टी के कुजों को टूटने के अब आप देख रहे हैं ये तकरीबन तकरीबन अब शरबत सा बन गया है इसे अब डालते हैं ये मुल्तानी मिट्टी में के अंदर डालते हैं पानी इसका एक लेप तैयार करते थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें ताकि ज़्यादा ना हो ये रोड पाउडर है ये भी अब इसमें मैं डाल रहा हूँ ताकि और थोड़ा मज़बूत हो जाए ये अब इसमें अच्छे तरीके से मिला लें एक ज़रूरी चीज़ कि इसके अंदर कॉटन का भी इस्तेमाल करें ताकि गिलो ग जो उन है वो अच्छे तरीके से हो जाए कम चांसेस होते हैं कहीं से भी एयर निकलने के